मैं बस उन सड़ते हुए आमों को बचाना चाहता था। मक्खियां भिन भिना रही थीं, रस सड़ने लगा था। गुस्से में मैंने आम निचोड़े और गुदा आग पर चढ़ा दिया। मुझे नहीं पता था कि मैं एक केमिकल ट्रैप बना रहा हूँ। खट्टे गुदे में मैंने ढेर सारा गुड़ मिलाया। ये स्वाद नहीं था, ये था ऑस्मोटिक प्रेशर। इस हाइपरटोनिक माहौल ने बैक्टीरिया के अंदर का पानी खींच लिया। उनके पास बचने का रास्ता नहीं था। मैंने गुदे को एक साथ नहीं फैलाया, पतली परतें बिछाई, धूप में सुखाया। सरफेस एरिया बढ़ा, नमी भागी, फफूंद हार गई, परत दर परत, धूप के साथ, धैर्य के साथ। और तब समझ आया, मैंने एक नाजुक फल को बिना फ्रिज एक लॉन्ग लास्टिंग एनर्जी फूड में बदल दिया था।